मेरी एक्स के बाद सिर्फ तू ही मेरा सच्चा प्यार है बैटल ग्राउंड पबजी इंडिया बहुत बेसबरी से तिरा इंतजार है इंतजार तो हमें भी बड़ी बेसबरी से है लेकिन आरे जनाव हमें और तुम में बस इतना सा फर्क है तुम बैटल करांड मोबाल इंडिया की लॉंच के लिए और हम अपने स्कॉर्ट लिए फाइट करने के लिए कब से तैयार है यार फ्री फायर वालो तुम अपने आपको पपजी से कंपेर मत करो क्यों कि जितने अंबी की तुमारी पुरी फ्री फायर है ना इतने अंबेक तो पपजी का मेरा मार मैप है क्योंकि बाप बाप होता है और पेटा पेटा हां आणटी आपने एकदम सही बात बोलिये लेकिन यार यहां पर बाप न प्रीफैर है और रही साइच की बाद साइच में तो हाथी भी बढ़ा होता है लेकिन जंगल का राजा सेर की गेलाता है और प्रिप्यार वाले सेर हैं कि जब अपने ही शामिलों दुश्मनों की चाल में तो शेर भी फज्जाते कुप्तों के जाल में बैटा तुम सिर्फ चाले चलते रहे ना क्योंकि बरावरी तो तुमारे बाप से भी नहीं होगी तुम हेटर सों की बात करते हो य कि मैं पबजी वाला हूँ पबजी ना खेलू ऐसी कोई रात नहीं कि मैं पबजी वाला हूँ पबजी ना खेलू ऐसी कोई रात नहीं और क्या बोला मेरी स्क्वेड मारेगा के क्या बोला मेरी स्क्वेड मारेगा बेटा बाप को भेज तेरे बसकी बात नहीं पंगा नालो नाक में दम कर देंगे कि बड़े भश्चाचारी है बेटा फंगे नालो नाक में दम कर देंगे और तुम वकील बदलते रह जाओगे और हम जज खरीद लेंगे तेरा बाप आया अच्छा उनके बाप का नाम तो बताओ मुझे ये भी कोई पिचने वाली बाट हाई पपजी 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 क्या बोला बेटा पपजी फ्रीफायर का बाप है बेटा बात इसी है ना कि बात के जूता बेटे के पेर में आ जाए तो बाप नहीं बन जाता फ्रीफायर पपजी का बाप है दुनिया जानती है मगर तुम जैसे पपजी के कुछ नले बेटों को समझ में नहीं आता और हमारा गंटा कुछ नहीं जाता पपजी का नाम सुने है अब यहो फ्रीफायर वालो मिठाई की दुगान में लेके जाओंगा ना तो यह लाइन कुछ पपजी वालों की लिए कि तुम बहुत अच्छा खेल रहे हो लेकिन अधी हम खेल में उतर जाएं तो तुम खेल नहीं भूल जाओगे हमारे से भी कभी कारनाइट यह चलेंज एकसेप्ट कर लो वरना MP4 से पेले जाओगे तुम्हें क्या लगता है यार पपजी क्या बस एक गेम है इसने ना